HR के वॉशिंग मशीन वाइब्रेशन फीट पैड। अब कोई शोर नहीं। वॉशिंग मशीन जोर से हिल रही है, आवाज कर रही है। क्या यह कंपन आपके घर में शोर और परेशानी पैदा कर रहा है? अब पेश है HR के वॉशिंग मशीन वाइब्रेशन फीट पैड, एक बेहतरीन समाधान। HR के फीट पैड के बेहतरीन फायदे: अत्यधिक मजबूत ग्रिप, वॉशिंग मशीन को स्थिर रखता है। शॉक एब्जॉर्प्शन, कंपन और आवाज को कम करता है। मजबूत और टिकाऊ, लंबे समय तक इस्तेमाल के लिए। तो अब देर किस बात की, अपने घर को शांत और सुरक्षित बनाइए। अभी ऑर्डर करें HR के वॉशिंग मशीन वाइब्रेशन फीट पैड।